हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रंजीत सिंह और आप देख रहे हैं ITST वीडियो यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हेल्प डेस्क वीडियो। हिंदी में मैं आपको बता देता हूँ, सूचना तकनीक सहायता केंद्र। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो डेस्कटॉप ऑल इन वन कंप्यूटर मशीन होती हैं उसमें रैम को कैसे अपग्रेड करते हैं, यानी कि अगर 4 GB तो 8 GB कैसे करते हैं, अगर 8 GB तो 16 GB कैसे करते हैं। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताऊंगा कैसे खोल लेंगे और कैसे बंद करेंगे स्टेप बाय स्टेप, और उसमें रैम भी अपग्रेड करेंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं इस चैनल में आपके लिए इसी तरह से कंप्यूटर एंड हार्डवेयर के रिलेटेड वीडियो यहाँ पे लेके आते रहता हूँ। तो यदि आप इस चैनल में नहीं आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा। तो दोस्तों, ये देखिए मेरे पास ये ऑल इन वन डेस्कटॉप मशीन है, ठीक है। इसमें हम जो है रैम अपग्रेड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें एक चैलेंज वाली बात ये हो जाती है कि इसको खोलेंगे कैसे, ठीक है, क्योंकि ये बहुत भारी मशीन है। पहले देखिए दोस्तों, इस मशीन Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared I walk a straight path. Not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what मशीन हमारी खुल चुकी है। ये अब जो रैम होता है इसमें, ये कहाँ पे लगता है बताता हूँ। ये इस वाले सेक्शन में लगता है। ये मदरबोर्ड सेक्शन है, ये फैन सेक्शन है, पंखा, ठीक है। ये DVD राइडर सेक्शन है, यहाँ पे एक हार्ड डिस्क और हम लगा सकते हैं। ये हार्ड डिस्क सेक्शन है, यहाँ पे हार्ड डिस्क लगी होती है। ये डिस्प्ले सेक्शन है, यहाँ से डिस्प्ले जाती है स्क्रीन में, ठीक है। तो पीछे इसके नीचे जो है स्क्रीन है, देख लीजिएगा, ये जो है ये स्क्रीन है, ठीक है जी। तो हम अब यहाँ पे इसमें रैम चेक कर लेते हैं सबसे पहले कि कौन सी रैम इसमें लगेगी।
इसमें एक सिंगल 4 GB रैम है, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको ये, ठीक है। तो एक स्लॉट और है इसके ऊपर, तो इसमें एक और रैम और लग जाएगी। पहले हम चेक करेंगे इसमें कौन से कॉन्फ़िगरेशन का रैम लगा हुआ है। ये मैंने निकाला, तो जो इस मैं आपको बता देता हूँ आपको कैसे आइडेंटिफाई करना है। इसमें लिखा हुआ है, एक सेकेंड, इसमें लिखा हुआ है 4 GB, ठीक है, 1RX8 PC3L, ठीक है, 12800 यानी कि 12800S, ठीक है। तो सेकंड जो रैम लगेगी आपकी वो इसमें लगेगी 1333 इसमें लिखा हुआ है, तो ये 131333 का जो सेकंड रैम होगा वो भी इसके साथ यही लगेगा। दूसरा कोई और आप लगाओगे तो डिस्प्ले आने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, ठीक है। तो आप देखिएगा उसमें 1333 लिखा हो, ठीक है, और 12800 लिखा हो, और PC3L का रैम होगा, कोई और तो लगेगा भी नहीं, और 4 GB और या फिर 8 GB जो आप लगाना चाहते हो, ठीक है। तो इसके साथ सेम करने से एक और रैम हम यहाँ लगाएंगे, तब जाके ये हो जाएगा 8 GB रैम। तो हमारे पास यहाँ पे इतने सारे रैम हैं, तो हम देख लेते हैं इसके साथ इनमें से कौन सा इसके साथ मैच होता है, तो हम उसको लगा देंगे। तो ये इसमें हाईनेक्स का लगा हुआ है, तो हाईनेक्स के साथ मैं इसमें ने दिखा दिया है यहाँ पे 8190 MB। तो ये देख लीजिए फाइनली हमारा जो है 8 GB हो गया है। तो ऑल इन वन डेस्कटॉप में 8 GB रैम कैसे अपग्रेड करते हैं हमने सीखा इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो तो आपको अच्छा लगा लाइक कर दीजिए, ठीक है। चैनल में पहली बार है सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ आपसे अगले ही नेक्स्ट ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।